व्हाट्सअप गाइज, तो आज की इस वीडियो में बात करेंगे कि कैसे आप Realme के किसी भी मोबाइल में रिंगटोन को कैसे चेंज कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आप अपने फ़ोन की सेटिंग में जाइए और नीचे की तरफ स्क्रॉल करिए। यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखाई देगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर क्लिक करेंगे। नीचे की तरफ आएंगे और ऑप्शन मिलेगा रिंगटोन, इस पर क्लिक करेंगे। ऑप्शन मिल जाएगा यहाँ पर देखिए क्लासिक, तो आपको क्लासिक पे क्लिक करना है। देन आपके सामने बहुत सारी रिंगटोन्स आ जाएंगी। अब इनमें से जो भी रिंगटोन आपको पसंद आती है उसको सेलेक्ट कर दीजिए। सेलेक्ट करने के बाद गाइस आपकी ये रिंगटोन सेट हो जाएगी। इस तरीके से आप और भी रिंगटोन्स को यहाँ पर सेट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप रिंगटोन को चेंज कर सकते हैं।